شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. محترم حاضرین, رمضان میں بہت سارے جو کام کیے جاتے ہیں ان میں سے ایک کام ہے کہ مسلمان زکاة دیتے ہیں. جن کو اللہ نے حیثیت دی ہے, دولت سے نوازا ہے, وہ لوگ رمضان میں زکاة دیتے ہیں. حالانکہ زکاة کو بھی رمضان کو کوئی تعلق نہیں, لیکن سب رمضان ہی میں زکاة دیتے. زکاة کب دینا؟ ایک آدمی کو پیسہ ملا, دولت ملی, شادی ہوئی, زیور ملا, اب اس دن کو لکھ لے گی وہ, آج 10 شوال کو میری شادی ہوئی, لکھ لے گی. آئندہ سال 9 شوال کو, 9 شوال کو دیکھے گی کتنا ہے سونا, 100 گرام تھا, 100 گرام ہے, 2.5 گرام زکات دے گی. ایک سال ہوا, اب یہ عورت چاہتی ہے بھئی رمضان میں زکات دیے تو زیادہ ثواب نہ, ایک مہینہ پہلے دے دیتی, جائز ہے. لیکن کسی عورت کی شادی ہوئی شعبان میں, اب وہ پھر شعبان میں زکات دینا, 10 شعبان کو شادی ہوئی, آئندہ سال 9 شعبان کو زکات دینا. اب یہ عورت سوچی بھئی رمضان میں زکات دیے تو زیادہ ثواب نہ, دیر نہیں کر سکتے, پہلے زکات دے سکتے, دیر سے دیے تو کیا بھی فائدہ نہیں, اس کی وجہ سے کیا بھی ثواب نہیں بڑھے گا, بلکہ دیر کیے نا اس کی وجہ سے تھوڑی غلطی ہو سکتی ہے. پھر بھی لوگ رمضان ہی میں زکات دیتے ہیں, اس لیے آج کا یہ ٹاپک زکات کے متعلق ہے. خاص کر عورتوں کو سننا چاہیے یہ سب بیان, کہ صاحب زیور ان کے پاس رہتے ہیں, آدمی کے پاس تو پیسے رہتے ہیں اور عورتوں کے پاس سونا چاندی اس کا زیور رہتا ہے, تو اس مناسبت سے آج کا یہ پروگرام رکھا گیا ہے. میں نے سورۃ توبہ کی آیت تلاوت کی, اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے زکوٰۃ وصول کیجیے اور ان کو پاک صاف کیجیے اور ان کو دعا دیجیے, تمہاری دعا سے ان کو فائدہ ہوگا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے. ایک تو کلمہ شہادت کا اقرار, نمبر 2 5 وقت کی نماز کی پابندی, 3 زکوٰۃ دینا, 4 رمضان کے مہینوں کا روزہ رکھنا, 5 حج کو جانا اگر اللہ نے سہولت دی ہے, طاقت دی ہے. یہ اسلام کا ایک رکن ہے, 3 رکن ہے زکوٰۃ. اب زکوٰۃ کا حکم کیا ہے؟ فرض ہے, زکوٰۃ فرض ہے. اگر کوئی آدمی نہیں بھی زکوٰۃ سب نہیں ہے, وہ کافر ہو جائے گا, مرتد ہو جائے گا, اس کو قتل بھی کر دیا جائے گا, جیسا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں
कुछ लोगों ने कहा कि हम ज़कात नहीं देंगे। बाकायदा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने फ़ौज भेजी और जितने लोगों ने ज़कात नहीं देने का कहा था बहुत सों को कत्ल कर दिए। जो लोग ये बोले अल्लाह के रसूल थे, हम मदीने को ज़कात भेजते थे, अब तो अल्लाह के रसूल नहीं है, हम ज़कात अपनी बस्ती में खुद बांट लेंगे, तकसीम कर लेंगे, हज़रत अबू बकर ने कहा वो भी नहीं, तुमको जैसे भेजते थे वैसे भेजना पड़ेगा। इस तरह जो आदमी इनकार करे तो बहुत बड़ा गुनाह है जी, काफिर हो जाएगा, मुर्तद हो जाएगा। अलबत्ता बाज़ लोग बखीली कंजूसी की वजह से ज़कात नहीं देते, ऐसे लोग सख्त गुनहगार हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया जो लोग वल्लदीन यकनिज़ून अज़्ज़ाब वल्फ़ीवात वला युन्फ़िकून फ़ी सबीलिल्लाह फ़बशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, जो लोग के सोना चांदी जमा करते और ज़कात नहीं देते इनको दर्दनाक अज़ाब दिया जाएगा, उनके पेशानियों को, पहलों को, पीठों को दागा जाएगा। और हदीस में उसकी लंबी तफसील आती है कितना बड़ा अजाब होगा। लेकिन काफिर नहीं है वो, देता नहीं, बखीली कंजूसी माल की हिर्स नहीं देता, समझता नहीं ज़कात देने से माल पाक हो जाता है, ज़कात देने से माल में बरकत होती है, समझता नहीं। क़यामत के दिन अगर सोने की ज़कात नहीं दिया है, सोने को बड़ी चादर में तब्दील किया जाएगा, 10 ग्राम सोना रहेगा जी, चादर बड़ी बिछाई जाएगी, उसी 10 ग्राम को सोना फैला देते ना, इतना गर्म रहेगा उसके अंदर, उसको 50,000 साल तक छोड़ दिया जाएगा, फिर उसके बाद उठाकर उसको जन्नत या जहन्नम को भेजा जाएगा। इससे मालूम होता काफिर नहीं हो, काफिर होता तो जन्नत को नहीं जाता ना, 50,000 साल के बाद जन्नत को जाएगा ना, तो काफिर नहीं है, मुर्तद नहीं है, बहुत बड़ा गुनहगार है और अज़ाब का मुस्तहिक है। इसलिए सारे उलमा का इत्तेफाक है कि ज़कात नहीं देने वाला, इनकार करने वाला काफिर है। अलबत्ता जो बखील कंजूस है वो अगर ज़कात दे नहीं देता है बड़ा गुनहगार है, मगर काफिर और मुर्तद नहीं है। ज़कात किस पर वाजिब है, कौन लोग ज़कात देना, पहले तो मुसलमान ज़कात देना, काफिर ज़कात नहीं देते, मुसलमान को मुसलमान ज़कात देते। आज़ाद रहना, अब तो ग़ुलामी का ज़माना नहीं, अल्लाह के रसूल के ज़माने में ग़ुलाम होते थे, ग़ुलाम जो भी कमाता अपने आका को दे देता, उसके पास क्या भी नहीं रहता, तो इसलिए आज़ाद रहना। तीसरी बात यह कि निसाब का मालिक होना, निसाब का मालिक होना, क्या मतलब निसाब का मालिक होना, थोड़ा है 50 ग्राम सोना है ज़कात है क्या, नहीं जी नहीं है, 80 ग्राम है नहीं है, 84 है, 80 पर 4 ग्राम है नहीं, 80 पर 5 ग्राम है निसाब हो गया, उससे नीचे जो भी है 80 पर 5 ग्राम से उसमें ज़कात नहीं, 80 पर 5 ग्राम या उससे ज़्यादा है तो उसमें ज़कात है। देखो इसको बोलते हैं निसाब का मालिक होना, निसाब का मालिक हो तो ठीक है। बहुत सारे लोगों का ख्याल ऐसे होता है, अच्छा 80 पर 4 ग्राम तो माफ़ है ना, मेरे पास 100 ग्राम है, अब 20 पर 6 ग्राम का देना मैं, नहीं बल्कि 16 ग्राम का देना, गलत है, वैसा नहीं है, 100 ग्राम हो तो 100 ग्राम का देना, 2.5 ग्राम देना, अच्छी तरह समझ लें इसको। बहुत सारे लोग फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं, नहीं ना बोले ना 80 पर 4 ग्राम माफ़, 80 पर 4 ग्राम माफ़, मेरे पास 100 ग्राम है, अब मैं क्या करती 16 ग्राम का दे डालती, नहीं गलत है, तुम्हारी ज़कात नहीं होती, पूरा 1 ग्राम से शुरू करना, 80 पर 5 या उससे ज़्यादा हो जाए तो, इसका ख्याल रखें।
तो सोने का निसाब 80/5 ग्राम, चांदी का 590/5 ग्राम चांदी, चांदी का जेवर है तो ज़कात देना है, ज़कात देना है। दो बातें हुई। और उसी तरह उसके पास वो पैसा रहना, फर्ज करो किसी औरत के पास पैसा था जी, अरे जेवर था, पैसा का मतलब जेवर, 100 ग्राम था, बाद में उसके शौहर को ज़रूरत पड़ी या उसको ज़रूरत पड़ी 50 ग्राम बेच डाले, अब ज़कात नहीं है। फिर जरे दिन के बाद 100 ग्राम हो गया तब हिसाब करना, शादी हुई 100 ग्राम आ गया जेवर, तारीख लिख ली 15 शाबान को मेरे पास मेरी शादी हुई, 100 ग्राम का जेवर मुझे मिल गया। लेकिन रबीउल अव्वल रबीउल सानी में वो सोने का जेवर बेच दी, 40 ग्राम बेच दी, अब 60 ग्राम है, अब ज़कात नहीं है। इस्तिकरार रहना उसके पास, ख़त्म हो गया, कुछ भी हो गया नहीं। उसी तरह कोई आदमी, उसके पास था जेवर, पैसा था, जेवर था, वो क्या किया, ख़रीदने के वास्ते घर ख़रीदना है, घर ख़रीद लिया, अब ज़कात नहीं है, उस पर ज़कात नहीं है। सोना घर में बदल गया, रहने वाले घर में ज़कात नहीं है। ऐसे ज़कात के अंदर ये सारी बातें हैं। एक साल गुजर जाना, जैसे मैं हिसाब करके बोला ना, अंग्रेज़ी तारीख नहीं, अरबी तारीख, अरबी तारीख का हिसाब करते हैं। एक साल गुजरने के बाद ज़कात देना, 11 महीने था उसके पास, अभी साल पूरा होने 1 महीना है, 15 दिन है, क्या भी ज़रूरत पड़ी बेच दिए, अब नहीं, 1 साल तो हुआ नहीं ना, 1 साल हुआ तो ना ज़कात देंगे। तो ज़कात की इतनी बारीकियाँ हैं, इस काम को ख्याल करना चाहिए। दूसरा ये है, लोग आम तौर पर एक मसला पूछते हैं रमज़ान में, वो मसला ऐसा है कि मैं एक आदमी को कर्ज़ दिया, देते नहीं हैं, कितना पूछे तो आज देता हूँ, कल देता हूँ, परसों देता हूँ। अब मैं ज़कात निकालना है 10,000 रुपये, और उन्होंने जो कर्ज़ देना मुझे 10,000 रुपये, तो मैं पैसा उठा लूँ क्या उनके कर्ज़ के बदले? नहीं जी, कर्ज़ उन्होंने देना है, पैसा तुम्हारे पास तुम दो, वो माफ़ करने का हिस्सा नहीं है, शरीयत में उसकी इजाज़त नहीं है। फिर क्या करना, एक तरीक़ा है उसका, तुम्हारे दोस्त अहबाब से नहीं दूसरे लोगों से ज़कात उसके वास्ते लो, भैया गरीब बेचारा है भी, उसको हम ज़कात देना है, तुम्हारे पास है क्या, तुम्हारे पास है क्या, 10,000 रुपये जमा हो गए जी, ला के उनको दे दिया, ये 10,000 लाओ जी मुझे देना तुम्हें कर्ज। हाँ ऐसा कर सकता, उन्हें अपने अपने माफ़ नहीं कर सकता, तुम्हें देना है ना 10,000, मुझे अल्लाह ताला कर्ज वालों को ज़कात देने बोला है ना, तो मैं जो है 10,000 देना है ना तुम्हें, मुझे मेरी ज़कात उठा के मैं रख लूँगा, 10,000 निकाले, नियत कर लिए उन्हें कर्ज़ देना, उसके बदले फिर अपने हाथ में रख लिया, जायज़ नहीं जी। ऐसा बहुत सारे लोग करते, पूछते, बहुत पूछते, नहीं देता है, नहीं देता है, क्या करना, फिर नहीं देता है तो उसके लिए तो तरीक़ा नहीं ना है, तुम लोगों से जमा करके उसको ज़कात का पैसा दो और उसे ले लो 10,000, फिर तुम 10,000 लेके उसको भी दे सकते ना, 10,000 चाहे तो उसको भी दे सकते, नहीं तो उसको भी 2,000 4,000 कुछ भी दे सकते, तुम्हारे लिए इजाज़त है, इसका हम ख्याल करें। फिर उसके बाद बेनमाज़ी को ज़कात दे सकते क्या? बेनमाज़ी मुसलमान ज़कात देते, मुसलमान को ज़कात देते, गैर मुस्लिम को नहीं दे सकते, कितना ही ज़रूरतमंद हो नहीं दे सकते, उनको क्या देना, सदका, ज़कात अलग है, सदका अलग है,
ज़कात कंपलसरी। सदका चाहे तो दिए चाहे तो नहीं दिए। जैसे बहुत सारे लोग रमज़ान में हाथ फैलाते उनको दे देते, सदका वो ज़कात नहीं। वो ज़कात वैसे मुसलमान को ही देना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ इब्ने जबल को यमन को भेजा तो उसके अंदर ये भी था, मालदार मुसलमानों से ज़कात लो, गरीब मुसलमानों को दो। तो मालूम यह हुआ ज़कात देने वाले भी मुसलमान, ज़कात लेने वाले भी मुसलमान, गैर मुस्लिम को नहीं दे सकते। अब ये जो नमाज नहीं पढ़ता उन्हें काफिर या मुसलमान, एक बड़ा मसला है। हमेशा दुनिया में बेनमाजी थे। अब बेनमाजी कई तरह के होते हैं। एक बेनमाजी वो जो ईद ईद को आता, दो ईद की नमाज़ पढ़ लेता। दूसरा बेनमाजी वो है जुमे जुमे को आता, फिर बाकी नमाज़ें नहीं पढ़ता। और कुछ ऐसे हैं कभी पढ़े कभी नहीं पढ़े। अब ये लोग काफिर हैं क्या? कोई वाज़े हुक्म शरीयत का नहीं है, काफिर उसको कत्ल कर दो। ज़कात के मुतल्लिक बोलाना इनकार क्या? मुसलमान तो ये नमाज का इनकार नहीं करता। भाई नमाज फर्ज है भाई, पढ़ना भाई, सब बोलता पढ़ता नहीं। ये भी एक तरह से सुस्ती है, गफलत है, उसकी वजह से नमाज नहीं पढ़ता, काफिर नहीं है। इसलिए बेनमाजी रिश्तेदार में हो गैर रिश्तेदार में हो, उनको ज़कात नहीं देना बेहतर है। जिस आदमी को ज़कात देंगे नेक बंदा रहेगा, अल्लाह का अच्छा बंदा रहेगा, वो आपके लिए दुआ करेगा, आपके माल में बरकत होगी। ये बेनमाजी को देने से वो ज़कात होती नहीं होती, थोड़ा सा इख्तिलाफ है। मैंने कहा दे देंगे लेकिन बरकत नहीं होगी, वो क्या करेगा? नहीं, ऐसे इसका भी हम ख्याल करें। फिर उसके बाद ये दो लोग होते हैं कि क्या कहते हैं उसको, कंपनी में है, मुलाजिम है, घर में कुछ भी है ना, औरत वगैरह है। साल में एक मरतबे बोनस देते, साल में एक मरतबे बोनस देते, तनख्वाह देते 12 महीने की जगह 13 महीने का देते। ज़कात का पैसा उठाकर बोनस में दिए, जायज़ नहीं जी। मुसलमान को भी नहीं, काफिर को भी नहीं, किसी को जायज़ नहीं। ज़कात का पैसा ज़रा भी तुम्हारा फ़ायदा नहीं होना उसमें। अब 10 आदमी काम करते, 10 आदमी को 40 दिन का नहीं तो एक महीना का बोनस देना, तो उतना फ़ायदा तुम्हारा होता ना, तुम्हारे लिए जायज़ नहीं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं हलाल माल हराम माल, हराम माल अगर हलाल माल में मिलता है उसको भी तबाह बर्बाद कर देता है। आप 2.5% देना था, 97.5 तुम्हारे पास है, पाक माल है, ज़कात दे दिए ना, नहीं दिए, ये 2.5% है ना, 97.5 को तबाह बर्बाद कर देता है, इसका ख्याल करना चाहिए। एक सूरत यूँ बताई गई है, यह हदीस के लिहाज से है, दूसरे बाज मज़हब में यह जायज़ नहीं है। बीवी मालदार है जी, शौहर गरीब है, बीवी मालदार है शौहर गरीब है, नहीं शौहर के ऊपर कर्ज है। बीवी मालदार है, 400 ग्राम सोना है उसके पास, निकाल के देगी 10 ग्राम सोना, तो शौहर को दे सकती क्या? दे सकती। हदीस में ऐसे है, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला की बीवी ज़ैनब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा एक मरतबे, औरतों सदका करो सदका करो। अब ये घर को आकर बोली, जाओ अल्लाह के रसूल से पूछो, तुम गरीब हो, मैं ज़कात तुमको दूंगी, ज़कात होती क्या? पूछ कर आओ। अब्दुल्ला बिन मसूद बोले, तुम जाकर पूछो, बीवी को बोले, मालदार बीवी। वो गई अल्लाह के रसूल के दरबार में,
एक और औरत भी थी, उनका भी वही केस था। अल्लाह के रसूल बोले ना, सदका करो सदका करो, तो मेरे गरीब हैं, मेरे शौहर गरीब हैं, उनको दे सकती कि अरे वही मसला मैं पूछने आई हूँ। दो ज़ैनब हो गए। बिलाल रज़ियल्लाहु ताला निकले, बिलाल जाके अल्लाह के रसूल से पूछो, हम अगर हमारी ज़कात अपने शौहर को दें तो होती क्या, हमारा नाम नहीं बताना। बिलाल रज़ियल्लाहु ताला गए, जाके अल्लाह के रसूल से पूछे, दरवाजे पर दो औरतें हैं, वो पूछती हैं बीवी अगर शौहर को ज़कात दे तो जायज़ है क्या। वो कौन औरतें हैं जी, क्या करेंगे। वो तो बोले ना, नाम नहीं बताना। अब अल्लाह के रसूल पूछे तो कैसे नहीं बताते। बोले ज़ैनब। कौन सी ज़ैनब जी, अब्दुल्ला बिन मसूद की बीवी। हाँ जी, ज़कात दे सकती। बोले अब इसमें क्या है, सदका करो सदका करो। बोले लोग बोलते हैं नफिल सदका बीवी दे सकती शौहर को, ये 500 रुपये दे दी, ये रख लो, और एक दिन 1000 रुपया दे दी, ज़कात नहीं। लेकिन मुहद्दिसीन कहते नहीं, ज़कात भी उसी में है। मालदार बीवी गरीब शौहर को ज़कात दे सकती, ये शौहर पैसा खुद भी खाएगा, बीवी को भी खिलाएगा, बीवी को भी खिलाएगा ना, कमाना उसका, उसकी जिम्मेदारी है। ये एक हदीस इस तरह की आई हुई है, अगर इसमें थोड़ा इख्तलाफ है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया। क्या ज़कात बता कर देना ज़रूरी है? ज़कात देते भाई, ज़कात का पैसा रख लो भाई। अगर आपको मालूम है, कुछ लोग हैं ज़कात नहीं लेते, गरीब रहते भी ज़कात नहीं लेते। नहीं भाई, मैं ज़कात नहीं लेता, मैं अच्छा खासा हूँ, तंदुरुस्त हूँ, कमा सकता, मैं ज़कात नहीं लेता। आजकल ऐसा है तो बोल कर ज़कात देना, नहीं भाई मैं नहीं लेता, ठीक है जी रख लिया। आपको मालूम नहीं है ये मालदार है गरीब है, अच्छे कपड़े सब पहना है, देखे तो ठीक है। अब आपको मालूम नहीं गरीब है मालदार है, उनको बोल सकते ज़कात है, नहीं जी मैं ज़कात देता जी, मुझे काय को देते, हाँ ऐसा बोलेगा, उसे बोल सकते। बाकी मालूम है आपको गरीब है मोहताज है, उसके घर में बच्चियाँ हैं शादी के लायक, किसी की शादी नहीं हो रही है, तो दे सकते ज़कात, बग़ैर बोले ज़कात दे सकते, रख लो बोलकर बोल दिए, हो गया, आपकी नीयत ज़कात की। तो ज़कात इस तरह बोल कर भी दे सकते, बग़ैर बोले भी दे सकते हैं। अब एक और बात आती, क्या आप किसी को कर्ज़ दिए हैं, कर्ज दिए हैं तो वो आदमी आपको पैसा देना है, आपके पास 10 लाख रुपया है, पहले जो बोला वो दूसरा है, अब जो बोलता हूँ दूसरा है, 10 लाख रुपया है, एक आदमी को 1 लाख रुपया कर्ज दिए हैं, टोटल कितना हो गया, 11 लाख हो गया जी। 1 लाख को 25,000 कर्ज देना, 1 लाख को नहीं, 1 लाख को देना 2,500, 25,000 नहीं जी, 2.5% ना, तो आपको देना है इतना, 10 लाख आपके पास है, उनके पास 1 लाख है, उन मिलाकर खर्च सब मिला के ज़कात देना, 11 लाख की ज़कात देना। आपको यकीन है वो देगा, मालदार है, क्या भी तकलीफ नहीं, जब मांगूंगा दे देगा, ऐसा है। लेकिन एक आदमी टाल मटोल करता है, कल देता हूँ परसों देता हूँ, अब देगा नहीं देगा, हालत भी अच्छी है कुछ नहीं, तो 1 लाख रुपया छोड़ के 10 लाख की ज़कात देंगे। अब वो 3 साल के बाद दिया, 3 साल के बाद दिया तो वो 1 लाख की ज़कात 1 साल की देंगे, उसमें थोड़ी छूट है आपको, 3 साल की भी नहीं देंगे ना, 3 साल था उसके पास पैसा, दिया 3 साल के बाद खर्च का पैसा, तो आप वो 1 लाख में 2,500 दे दिए, हो गया आपकी ज़कात, है ना, ऐसा है। टाल मटोल करके नहीं बल्कि वो दे देता है, मालदार है, हैसियत वाला है, इस तरह वो कर सकते हैं।
उसी तरह जो सोना चांदी ज़कात किस में है, सोना चांदी पैसा कैश, दो ज़मीन में जो गल्ला पैदा होता है वो, और जानवर जो है वो, इन तीनों में ज़कात है, बाकी चीज़ों में ज़कात नहीं है। किसी के पास प्लैटिनम है जी, एक औरत के पास प्लैटिनम के ज़ेवर है, बहुत बड़ी मालदार औरतें सोने का नहीं प्लैटिनम का ज़ेवर पहनते, महंगा सोने से भी महंगा है, ज़कात नहीं जी। 200 ग्राम प्लैटिनम का ज़ेवर पहनी है, ज़कात नहीं है, इसलिए कि सोना चांदी ज़मीन में जो पैदा होता वो, और उसी तरह जानवर, उनके लिए भी लिमिट है, इतना हो तो देना, नहीं तो नहीं देना बोलकर, तो उसमें ज़कात नहीं है, इसमें प्लैटिनम है। उसी तरह आप रखे हैं पैसा है, मालदार हैं, एक 10 घर बनाए हैं किराए को देने को वास्ते, दुकान शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बनाए हैं 20-30, 2 करोड़ की जी वो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, 2 करोड़ का जो घर बनाए हैं वो 2 करोड़ का, उसमें ज़कात है क्या? ज़कात नहीं है जी, ज़कात नहीं है, अच्छी तरह समझे इसको, है ना। लेकिन आप रियल इस्टेट का काम करते, घर बना के बेचना, घर बना के बेचना, हाँ तब तो तुम पर ज़कात है, कितना पैसा उसमें लगाए हैं उसकी ज़कात देना है, किराए को देना चाहते हैं ना, उसमें ज़कात नहीं है। 4 करोड़ जी, 4 करोड़ में 1 पैसा भी ज़कात नहीं, किराया आता ना उसका ज़कात, उसकी ज़कात कैसे? जैसे मैंने कहा तुम्हारे पास पैसा आ गया, 80 पर 5 ग्राम सोना खरीदने का पैसा आ गया, औरतों के पास सोना, मर्द के पास पैसा, 80 पर 5 ग्राम सोना, समझ लें 1 ग्राम सोना 6,500 का है, अब 80 पर 5 से ज़रब दीजिए उसको, कितने लाख होता है? उतने लाख। आप उस दिन लिख लिए कि साहब मैं आज ज़कात देने के लायक हो गया, लेने के लिए देने के लायक हो गया, मैं मालदार हो गया। अब पैसा आता जाता, नुकसान हुआ नफा हुआ, घर का किराया है, दुकानों का किराया है, सब आते आते आइंदा साल देखेंगे कितना पैसा बचा मेरे पास, 3 लाख बचा है, हाँ 3 लाख में चांदी इतनी ख़रीद सकते ना, तो मैं ज़कात देना 2,500, 2,500, 2,500, 3 लाख को 7,500 ज़कात देना। अब ये जो घर का था ना, तब नहीं दिए, खा पी कर बचा तब देंगे, नहीं जी 20 घर का किराया, 20 दुकान का किराया, खा पी कर ख़त्म हो गया, क्या भी नहीं। उसी तरह आप ट्रांसपोर्ट 20 टैक्सी रखे हैं, जैसे समझो कि थोड़ी देर के लिए कोई मुसलमान ओला रखा है, ओबेर रखा है, ऑटो रिक्शा रहे है, उस पर क्या भी टैक्सी पर सब पैसा नहीं, ज़कात नहीं, 20 टैक्सी रखा है जी, 40 टैक्सी रखा है, 100 टैक्सी रखा है, नहीं जी ज़कात नहीं है। वो जो कमाया पैसा आता है ना, उस पर ज़कात है, साल भर खा पी कर बचा तो, नहीं बचा 100 टैक्सी रख कर भी 1 पैसा ज़कात नहीं, जिस चीज़ से कमाई करते उसकी ज़कात नहीं है, जिस चीज़ से कमाई करते उसकी ज़कात नहीं है। अलबत्ता वो कार वगैरह लेना बेचना, लेना हाँ उसमें ज़कात है, तुम्हारा व्यापार हो उसकी ज़कात है, इसको अच्छी तरह समझना चाहिए, लोग परेशान होते हैं। उसी तरह आप ज़मीन ख़रीद के रखे हैं, 1 करोड़ की ज़मीन है, मसलन पाव ग्राउंड है या आधा ग्राउंड है शहर के लिहाज से, अब उसमें आप घर बनाना चाहते हैं, ज़कात नहीं है जी, नहीं बेटी को देना चाहते हैं,
शादी होगी तो बेटी को दूंगा, उस पर ज़कात नहीं है। लेकिन ज़मीन खरीदे हैं, नफ़ा मिलेगा तो बेच दूंगा। 1 करोड़ को लिया मैं, 1.5 करोड़ को, 1.25 करोड़ को पूछेगा तो दे दूंगा, उसमें ज़कात है। जैसा मैंने घरों के ताल्लुक से कहना, घर बनाते बेचते, बनाते बेचते उसमें जो तुम्हारा पैसा है उसकी ज़कात है। उसी तरह ये जो तुम खरीदे 1 करोड़ में पाओ गिरोन, उसमें कब ज़कात है? बेचना का इरादा हो तो। घर बनाने का इरादा है? नहीं। और उसी तरह बेटी को देने का इरादा है? नहीं। अब एक औरत बेटी के शादी के वास्ते जेवर बना के रखी है, बाप हो या माँ हो, बनाते ना बेटी के शादी के वास्ते। शुरू से बेटी पैदा हुई जब से शुरू कर देते जेवर बनाने का हिस्सा, आने वाले को देते 1 ग्राम की अंगूठी, देते 2 ग्राम की अंगूठी, तब से जमा करते जी। अब वो बेटी का पैसा, बेटी का सोना जेवर 100 ग्राम का हो गया, अब उसमें ज़कात है क्या? माँ के पास है पैसा हो ये जेवर, बेटी के पास, बेटी शादी हुई तो ना देंगे, अभी शादी हुई नहीं, अब इसकी ज़कात है क्या? हाँ जी ज़कात है, माँ ज़कात देगी, जो जमा करके रखी है वो देगी, बाप जमा करके रखा है बेटी के जेवर के लिए 100 ग्राम, वो ज़कात देगा। कोई भी माल मालिक के बगैर नहीं होता, किसी ना किसी की प्रॉपर्टी है वो। अब यह औरत ज़कात बचाने को ऐसे काम करी, वो काम क्या करी? 100 ग्राम होती बेटी को 50 ग्राम दे डाली, तो उठा ले, तेरी शादी हुई तो 50 ग्राम मैं डालती हूँ, अब नहीं है ज़कात। इसलिए कि 100 ग्राम दो ओनर हो गए, 50 ग्राम बेटी हो गई ओनर और 50 ग्राम माँ हो गई, अब नहीं है ज़कात उसमें, है ना। देखो शरीयत में आसानियाँ भी हैं जी, आसानियाँ भी हैं माशाल्लाह। एक अलहिलतुन नाजिज़ा ये किताब सा है, अजीब व गरीब किस्से सब बताते, अल्लाह को कैसा कैसा ठगा सकते हैं, अल्लाह को कैसा ठगा सकते हैं। वो क्या होता, 11 महीने बीवी के पास जेवर था 150 ग्राम, 11 महीने होते ही शौहर को बुलाए, ये तू रख ले मुझे नको जेवर, मैं क्या कर रहा हूँ, पहनती नहीं, अच्छा ला इन्हें रख लिया। उसके बाद क्या किया, 3 महीने के बाद, मैं क्या करना रख कर, तुझ पहन ले। देखो बीच में 3 महीने का गैप हो गया ना, उसमें ज़कात नहीं है, गलत है जी, है अल्लाह को ठगाने का काम। अल्लाह को ठगाते देखो कैसा कैसा है। इस नाम का, इसका नाम क्या, अलहिलतुन नाजिज़ा, कामयाब मक्कारी। अल्लाह को कैसे ठगाना, वैसे सब मसाइल हैं। मेरे ख़्याल में शायद उलमा हनफी आलिमों में एक बड़े आलिम थे अशरफ अली थानवी, हम बड़े आलिम थे इसमें शक नहीं, उनकी किताब है बहिश्ती जेवर। पहले औरतों को सब शादी में देते थे तोहफा, कुरान देते थे ना वैसा, कितने गलत गलत मसाइल हैं उसमें, बेहयाई के मसाइल हैं, बहुत ख़राब मसाइल हैं, अच्छी बातें भी हैं। अब ये सब अलहिलतुन नाजिज़ा, ऐसा अल्लाह को ठगाने का क्या क्या तरीक़ा, वैसे कितने मसले लिखे हैं, ये सब जायज़ नहीं जी। तो मैं ये कह रहा था, माँ अगर बीवी बेटी के वास्ते, बाप अगर बेटी की शादी के वास्ते जमा करके रखा पैसा, तो ज़कात देना पड़ेगा। अब एक आदमी हज को जाने के वास्ते पैसा जमा कर रहा है, अब हज को जाने तो 4 लाख रुपया चाहिए ना जी, 4 लाख रुपये चाहिए। हज कमेटी से जाएंगे, प्राइवेट में जाते हैं तो 8-9 लाख चाहिए, 7 लाख चाहिए, उसमें ज़कात है। हाँ जी, अच्छे काम के वास्ते रखा है, हज को जाने के वास्ते रखा है, देना पड़ेगा। कितने अच्छे काम को, शादी के वास्ते जमा करके रखा है एक आदमी, देना पड़ेगा। मेरी शादी के वास्ते मैं जमा करके रखा हूँ, देना पड़ेगा आपको 2.5%। लेकिन वो ख्याल करें, 5.95 ग्राम सिल्वर उतना पैसा रहना, गोल्ड 85 ग्राम, यही आखिरी तहकीक है,
उतना पैसा है तो ज़कात है, उससे कम हो तो ज़कात नहीं। शादी के वास्ते रखे, किसी के वास्ते रखे, नहीं है जी उसमें कोई बात नहीं। तो इस तरह आदमी जो भी रखा पैसा ठीक है। ज़कात का ज़रा हटकर एक मसला है, वो थोड़ा मसला ऐसा है, एक आदमी बैंक में पैसा जमा करता, सेविंग अकाउंट में, वो पैसा क्या करता, रख के बैंक में पैसा भी है सूद भी है, होते होते अच्छा भाई 4 लाख हो गए जी, 3.5 लाख मेरा कैपिटल और 50,000 सूद, हज करने चला गया, हज कबूल होता नहीं, 50,000 सूद का है ना आपका, हज होता नहीं, ये सारे मसाइल उसके अंदर हैं। आप ज़कात निकाले पैसा जी, 1 लाख रुपया ज़कात निकाले, निकालने के बाद क्या हुआ, वो 1 लाख रुपया देने के बजाय चावल खरीद के दिए जी, कपड़ा खरीद के दिए, साड़ी खरीद के दिए, ज़कात नहीं होती। जो निकाले वही देना, कपड़े की दुकान है उसकी निकाले तो उसमें कपड़ा दो। अलबत्ता जिनको ज़कात देते उन्हें बोलते नहीं नहीं मुझे जो है ज़रा कपड़ा लेकर दे डालो ना, हाँ उनकी इजाज़त है तो देना, नहीं तो क्या निकाले वही देना। थोड़ी देर के लिए समझें ये सभी फलस्तीन गज़ा का मसला है, हाँ पैसा भेजे का तो फ़ायदा है क्या, उनको चाहिए साहब चावल चाहिए, आटा चाहिए, गेहूँ चाहिए, दाल चाहिए, मसाला चाहिए, हाँ उनको दे सकते, आपको मालूम है पैसे से क्या फ़ायदा नहीं हुआ, तो उनको दे सकते, एक तरह से उनकी इजाज़त है भाई यही दो ना खाने पीने को वास्ते, ऐसा ये कर सकते हैं। फिर उसके बाद ये भी है कि साहब दूसरी ज़रूरत के लिए इमाम को तनख्वाह दे सकते क्या, नहीं जी ज़कात का पैसे से इमाम को तनख्वाह नहीं देना जी, गंजी मस्जिद में गरीबों को दे देना, नहीं जी ज़कात का पैसा उसमें भी नहीं देना जी। और इसी तरह दूसरे मदरसे मदरसे में उनको भी ज़कात नहीं देना, अरबी मदरसे में, अरे कितने सफ़ीर आते लेकर जाते ना ज़कात, हमें ज़कात ही देते, वो क्या होता है वो गरीब बच्चे पढ़ते मदरसे में, वो गरीब बच्चों को तुम्हें ज़कात देते, वो गरीब बच्चों को इनके मारिफत इनके ज़रिए इनके थ्रू वो गरीब बच्चे बोलते ना हमारे मदरसे में 80 बच्चे पढ़ते हैं, उनके खाने पीने का भी इंतज़ाम हम लोग करते हैं, वो गरीब बच्चों को देते। अब वो गरीब बच्चे तालीम के वास्ते आए, तालीम के वास्ते इलेक्ट्रिक का ख़र्चा है, उसके बाद आकर खाना पीना है, पढ़ाने के वास्ते मौली साहब चाहिए, उनको तनख्वाह है, किताबें ख़रीदना, हाँ ये आप मुदर्रिस को नहीं दिए, गरीब बच्चों को दिए, वो जो ज़कात तुम्हारी डाइवर्ट होती किस में, मौली साहब की तनख्वाह में, किताब में, खाने में, पीने में। इसीलिए बाज़ लोग क्या करते मदरसे में, ये लोग जाकर ज़कात जमा करके मदरसे में रख देते बैतुल माल में, समझो 10 लाख रुपए जमा करके रखे, उसके बाद हर महीने एक एक बच्चे को खड़ा करते, भाई आप खाने पीने पैसा बन सकते हैं, नहीं मुझ साहब नहीं बन सकता, ये लो ये रख लो, 3,000 रुपये दिए उनको, वहाँ एक मौली साहब बैठे रहते, तुम्हें खाना चाहते हैं हॉस्टल में, हाँ जी 3,000 रुपये फीस ले लिया, ये बच्चा यहाँ लिया वहाँ दे दिया, इसको बोलते हैं तमलीक, मालिक बनाने, ताकि पूरी तरह अमल हो जाए। ये कुछ हनफी मदरसों में करते हैं, एहतियात के लिए करते हैं, वरना दूसरे मदरसे में सब नहीं करते। तो मदरसिन की तनख्वाह भी आप नहीं दे सकते, इन सब का ख्याल कीजिए। एक मसला ऐसा भी होता है, औरतें बोलते हैं हमें पहनने को वास्ते जेवर रखें, पहनने को वास्ते जेवर रखें, उसमें ज़कात है क्या, हाँ जी ज़कात है उसमें, कपड़े में ज़कात नहीं है, मेरे पास कितने कपड़े हैं, मैं बेची तो 40 लाख रुपये को जाएंगे जेवर, कितने में रेशम की साड़ियाँ रखी हूँ और फला की साड़ियाँ रखी हूँ, क्या उसमें सब ज़कात नहीं, सोने में एक ज़कात, हाँ सोने में ज़कात है, इसीलिए बोला ना सोना चांदी प्लाटिनम में भी ज़कात नहीं बोला ना, मैं तो वो देना पड़ेगा,
औरतें ये समझती हैं आप शरीयत में इजाज़त दिए, 80 पर 4 ग्राम तक जेवर बना के पहनो, वो तुम्हारी ज़रूरत है, तुम्हारी जीनत है, वो जायज़ है, बाकी उसके पास जो भी उससे बढ़ जाएगा सब मिला के ज़कात आपको देना पड़ेगा। ये सारी बातें ज़कात के ताल्लुक से जमा हैं। अब 4:30 को तो शुरू होना था प्रोग्राम, 4:45 को शुरू हुआ, आप 1/2 घंटा लिया, नहीं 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 वैसा नहीं है, इसलिए कि इसके बाद प्रोग्राम भी फिर उसका अज़ान है, तो इसलिए मेरा वक्त थोड़ा गड़बड़ा गया, इसलिए जल्दी जल्दी सारे मसले बोलने की कोशिश किया, तो मेरा वक्त जो है वो 5:30 है, 2-3 मिनट बाकी हैं, मैं जो बोला उसी में किसी को डाउट हो तो ये 2-3 मिनट में पूछ ले सकते, या किसी को कोई सवाल करना हो जो मैं बोला हूँ उन मसल में, तो उसके बाद आप पूछ सकते। अब घर किराए को लिए तो उनको 10 महीने का एडवांस देना पड़ता, 10,000 किराया, 1,00,000 रुपया एडवांस देना पड़ता। अब ये दे ही ना एडवांस, उसकी ज़कात है क्या? अभी ना मालदार है, 10 लाख है इनके पास, एडवांस 1,00,000 है देना जी, कौन देना, किसका पैसा उन्हें देना, उन्हें जिसको दिए ही ना उन्हें नहीं देगा, वो अमानत है, कल तुम्हें घर खाली किए चले गए दे देगा वो, हाँ उन्हें इजाज़त लेके तुम्हारे माल में व्यापार कर सकता, भाई तुम्हें दिए ही 1,00,000 रुपया सिक्योरिटी एडवांस से, मैं व्यापार कर सकता क्या, मैं पूछे तो दे देना, हाँ दे डालता हूँ जी, उन्हें फ़ायदा उठा सकता, लेकिन तुम नहीं फ़ायदा उठा सकते, फिर भी देना पड़ेगा, इसलिए कि उसके मालिक आप हैं, एक तरह से वो खरस है। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे भी आपको भी शरीयत की बातों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए, हर गलत काम से बचाए, अल्लाह ताला सबकी ज़कात को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला सबको ज़कात देने की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह ताला आने वाले रमज़ान में हम सबको ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफीक नसीब फरमाए, फ़लस्तीन और गज़ा के मुसलमानों के अल्लाह ताला मदद फरमाए, उनकी मुश्किलात को दूर करें, उनकी परेशानियों को दूर करें, ज़ालिम यहूदियों का और ईसाइयों का अल्लाह ताला खातिमा करें, उनको दुनिया ही में सख्त अजाब दें, अल्लाह ताला हम सब की इबादतों को आने वाले रमज़ान में भी कबूल फरमाए, और अल्लाह ताला ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की हम सबको तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।